किस किस व्याधि में गर्म पानी पीना चाहिए। तो सबसे पहले हिक्कप्स अर्थात हिक्का व्याधि में गर्म पानी पीना चाहिए। आदमापन अर्थात एब्डोमिनल डिस्टेंशन, किसी कारणवश अगर पेट फूल गया है, जैसे गैस हुआ है या फिर पुअर डाइजेशन है, तो हमें गर्म पानी पीना चाहिए। पंचकर्म करने के बाद, सद्यह शुक्ति अर्थात पंचकर्म करने के बाद अगर कुछ दोष शरीर के अंदर चिपके हुए हैं तो उन्हें निकालने के लिए गर्म पानी पीना चाहिए। नवज्वर अर्थात न्यू फीवर है तो हमें गर्म पानी पीना चाहिए। कास, कफ, आम इनडाइजेशन है, पीनस रनी नोज है, श्वास डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग है, डिस्पनिया है, पार्श्वशूल है अर्थात साइड ऑफ द एब्डोमेन में पेन है, तो हमें गर्म पानी पीना चाहिए। थैंक यू।